हेलो फ्रेंड, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू की सूखी सब्जी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करती हूँ। यहाँ मैं गैस पे कढ़ाई रखूँगी और इसमें मैं 2 चम्मच तेल डालूँगी। और जब हमारा तेल गर्म हो जाए तो 1 चम्मच मैं जीरा डालूँगी और 10-15 कड़ी पत्ता डालूँगी। और इसमें मैंने आलू को मीडियम साइज़ में काट के उसे हम डाल देंगे और इसे हम एक बार चलाएँगे। और इसे ढक के हम 7 से 8 मिनट पकाएंगे। यहाँ 7 से 8 मिनट हो गया, इसे हम खोलेंगे और इसे मैंने बीच बीच में चलाया भी है। यहाँ आप देख रहे हैं हमारे आलू में हल्का सा ब्राउन होना शुरू हो गया है। तो इसे हम एक बार चलाएंगे और इसमें मैं हल्दी डाल दूँगी। स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और लाल मिर्च पाउडर डालूँगी और फिर इसे हम एक बार अच्छे से मिला देंगे। और इसे ढक के मैं 7 से 8 मिनट फिर से पकाऊंगी। यहाँ 7 से 8 मिनट हो गया है, आप देख रहे हैं हमारा आलू अच्छी तरह से पक गया है। यहाँ आप एक आलू लेके इसे चेक कर लीजिए कि हमारा आलू अच्छी तरह से हुआ है कि नहीं। यहाँ आप देख रहे हैं अच्छी तरह से पक गया है हमारा आलू। तो इसमें मैं हाफ चम्मच गरम मसाला डालूँगी और इसे मैं 1 से 2 मिनट ढक के पकाऊंगी। यहाँ देख रहे हैं हमारा आलू का सब्ज़ी बनके तैयार है। फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा वीडियो देखने के लिए